यहाँ पे तो रोड खराब है थोड़ा बहुत और गड्ढे भी है थोड़े बहुत। तो अरे बाप रे, अरे बाप रे, ये तो काफी तेजी से आ रहे हैं। चलो कोई बात नहीं, हम निकल लिए, हम तो निकल लिए, पर खराब रास्ता खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहा। कितनी देर तक खराब है क्या पता, पर ज्यादा दूर तक तो नहीं होना चाहिए, बट स्टिल इट्स ओके, थैंक यू प्राइडी। वो कांच के टुकड़े, इट्स अ विलेज रोड, तो नागलवाड़ी 4.3 और 4 किलोमीटर हमको जाना है। सो मैं क्या बता रहा था कि इट्स अ विलेज रोड, सो द रोड इज नॉट गुड, अदरवाइज इन मध्य प्रदेश ऑन द हाईवेज एंड आई हैव ट्रैवल टू इंदौर ऑल्सो, द रोड्स आर क्वाइट नाइस, वेरी वेरी नाइस, बट दिस कम्स इन रूरल पार्ट, सो द रोड्स आर नॉट गुड। थैंक यू साइड देने के लिए। So it's a rural part, that's why the roads are not good. Rest other all are good. Now some drivers are really cooperative, that they give you side, they let you pass by, they indicate you. Now these are the good things, because they, that doesn't cause an accident or that doesn't get you caught in any type of problem. Because while riding you have to keep many things in mind, safety about yourself, safety about the person sitting behind you, and also taking care about your bike, that is also the important thing, because bike hai to isliye hum hai na idhar tak aaye, bike ke upar baith ke mast। और हाँ आज तो संडे, शायद से आज तो ऊपर टेंपल के वहाँ घूमने के लिए लोग तो आए होंगे, थोड़ा बहुत तो शायद से क्राउड रह सकता है वहाँ पे, दैट आई डोंट केयर, आई हैव टू जस्ट व्लॉग एंड शो दिस, या आई हैव टू जस्ट व्लॉग एंड शो यू द प्लेस। My beast is doing good on such type of roads, and I really love doing on road and as well off road. Off road are like a bit boring, but still it's fun to ride on such type of road. Let's overtake this truck. That was nice. छोटा सा वाला ओवरटेक। अरे यार कितना खराब है रोड। चलो अच्छा रोड आया, अच्छा रोड आया, थोड़ा तो अच्छा हो रहा है। सो फ्रेंड्स, आई डोंट नो वेदर यू कैन सी इन माय एक्शन कैम और द गोप्रो विच आर माउंटेड, द माउंटेन इन फ्रंट ऑफ मी, so the temple is on that mountain, that side above, yeah that mountain, there is the temple I'm showing you, to wahan pe upar wo temple hai jahan pe maine abhi aapko point out karke dikhaya, aur humko jana hai wahan pe upar, aur ye gaon mein hum shayad se enter karne wale hai, jo yahan pe माउंटेन के जस्ट नीचे मैंने बोला था आपको, जो गांव आता है नांगलवाड़ी, मध्य प्रदेश नांगलवाड़ी। वाओ दैट्स अ नाइस ट्रैफिक जैम, एंड आई हैव टू बी कॉशियस बिकॉज इट्स नॉट इजी to cross this crowd of cattle
and in front of me is tractor. I have to go slowly because it's not a good thing to stand behind a heavy vehicle. Yeah, thanks crowd, thoda pura kam ho gaya. Yeah, this handlebar is really nice, man, really nice. It is easy for me to take out my bike from such a crowded situation. But this handlebar may be your bike bullet. I hope so. Who are using this for bullet? It feels like a bit bouncy type. ऐसे लगता है कि आगे का टायर थोड़ा सा ऐसे bounce हो रहा है. सो यहाँ से राइट जाना है, राइट. अरे भाई क्या कर रहा है, निकलने तो दे. सो दैट्स द टेंपल गाइस. अभी अपने को वहाँ ऊपर जाना है और यहाँ पे कुछ तो गार्डन है. मेरे राइट साइड में जो दिख रहा है फ्लावर्स. तो एक छोटा सा गार्डन है यहाँ पे नीचे और हमको जाना है ऊपर. वो आई डोंट नो हाउ माय GoPro इज डूइंग जस्टिस और नॉट. यू कैन सी द टेंपल, इट्स ऑन दैट माउंटेन. सो नाउ द रियल ऑफ रोडिंग स्टार्ट्स फ्रॉम ईआर. इधर से अभी ऑफ रोड करते माउंटेन चढ़ना है. माउंटेन जाना, माउंटेन के ऊपर जाना है. पता नहीं, I really love sometimes riding on this type of road. अभी यहाँ से पूरा ऑफ रोड है भाई, ऑफ रोड. यो छोटा सा लद्दाख वाला फीलिंग. द रोड इज टाइप ऑफ स्लीपरी ऑल्सो. You should always take a bike with good tires on this type of road. And thanks that I have put on Michelin's rack tire on my back tire on my bike. It has got very very nice grip. So never ride a bike or take a car which has got slippery tire, no grip at all on such a type of roads. Because it can cause you a big harm, and anything can happen on such type of road. But for me, it's like, yo man, I am enjoying the off-road. Never put your bike off also while coming back on such type of slopes. And try to take your bike on first gear mostly, because don't risk. Oh, that's a big slope. भाई दिख रही है. So our bike is heavily loaded because of our weights, but it's still going nice. Yeah, it's going nice. And also never hurry on such type of road. Take your time to climb such a mountain, a hill, or ride slowly on such type of steep and slope. So you can see how the view is. बारिश में ये व्यू काफ़ी अच्छा रहता है, बिकॉज एवरीवेयर देर इज ग्रीनरी. इट्स नॉट रेन नाउ सो द ग्रीनरी इज नॉट देयर, बट मेरे आजू बाजू में देख सकते घाई दिख रही है. जैसे जैसे ऊपर जाओ तो घाई बड़ी बड़ी होती जा रही है. I'm really really happy with this my new handlebar.
Yeah, it's working good and I'm getting proper grip on this handle and nice control on my bike. But in rainy season also it is risky because काफ़ी ज़्यादा मड हो जाता है और गीला मड मतलब बाइक फंसने के चांसेस ज़्यादा, बाइक या कार जो कुछ भी लाओ, पर रिस्क तो काफ़ी होता है काफ़ी। अभी भी तो देखो लो रोड इतना डेंजर ऑफ रोड है कि सी दैट इज रिस्की पार्ट ऑन माय लेफ्ट, स्टिल आई एम एनी हाउ riding with safety. When I took my this new Royal Enfield, my first or second long ride on such type of spot was I think this only, because I've done once this, but I have not used a camera to vlog or record the view or the things out here. I think I should not go back of that force car, oh that SUV, because काफ़ी धुआँ उड़ाते उड़ाते जा रहे हैं वो और अपने को कुछ नहीं दिख रहा। फिर आपको भी मेरे GoPro में कुछ दिखेगा नहीं तो क्या मज़ा आएगा, रास्ता कैसा है, क्या है, कितने ऊपर आए हैं या अभी थोड़ा ही बाकी है, ऊपर पहुंचने ही वाले हैं हम लोग। ये तो पहले नहीं था यार, ये क्या बना दिया इन लोगों ने। आई डोंट नो व्हाट इट इज, पहले तो नहीं हुआ करता था, शायद से वो कुछ टिकट वगैरह सिस्टम बनाने वाले हैं ऐसे लग रहा। मतलब आगे जाके अगर ये रोड वगैरह कुछ अच्छा रिपेयर रिपेयर कर लेंगे तो शायद से यहाँ पे टिकट रहेगा आई थिंक सो एंटर करने के लिए। सो स्टिल आई थिंक मोर 1 or 2 किलोमीटर्स टू गो। धीरे धीरे टर्न अप करना पड़ता है, सेफ्टी का भी ध्यान रखना पड़ता है भाई। इतने ऊपर आए हो, आराम से नीचे नहीं जाना है, ऊपर जाना है अपने को, ऊपर मतलब वो टेंपल की तरफ जाना है, नीचे घाई में नहीं। चल मेरी शैडो, चल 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 चल, मेरी शैडो चल रही है, मेरी शैडो हमको ऊपर लेके जा रही है। आई एम शैडो, शैडो एक्चुअली मेरी बाइक का नाम है शैडो, इसलिए आई एम मोटिवेटिंग हर। चल शैडो ऊपर चल, जल्दी ऊपर पहुंचना है अपने को, ऊपर से नज़ारा काफ़ी अच्छा दिखने वाला है। धुआँ धुआँ धुआँ, इतना धुआँ भी नहीं यार। बाबा साइड पे जाना मतलब रिस्क का काम है, रिस्क का, और रिस्क अपने को लेना नहीं है साइड पे जाके, बीच बीच से जितना चलो उतना अच्छा है। एंड ऑल्सो गाइज, वेन यू आर राइडिंग ऑन सच टाइप ऑफ टेरियन और रोड, ऑलवेज कीप इन माइंड दैट डोंट गो ऑन टू मच दैट कॉर्नर साइड ऑफ द रोड वेयर देर इज अ रिस्क दैट यू कैन फॉल आउट। ऑलवेज ट्राई टू राइड योर बाइक इन द मिडल ऑफ द रोड, फ्रॉम द मिडल व्हेन यू आर इन सच टाइप ऑफ रोड्स। सो अभी हम लोग एंटर कर लिए हैं मंदिर की तरफ, आई थिंक एंट्रेंस पे। अरे यार क्या है, यहाँ तो पहले पार्किंग था, अभी बंद कर दिया शायद से इन लोगों ने। तो यहीं पे बाइक लगाना पड़ेगा और यहाँ से चल के जाना पड़ेगा। सो दैट्स द व्यू गाइस। आज संडे तो इसके कारण कोई ना कोई प्रोग्राम है यहाँ पे। वी आर ऑन द टॉप ऑफ दिस माउंटेन
और काफ़ी धूप है यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा। एंड आई विल शो यू द व्यू फ्रॉम हियर, आपको घाई दिखाऊंगा नीचे की तरफ और द व्यू ऑफ द टेंपल, चेक दैट आउट। चल मोजे और बेल्ट, किसी भी प्रकार का कमर बेल्ट पहने हो, मोजे पहने हो, मंदिर परिसर से बाहर उतारने में किसी भी प्रकार का कमर बेल्ट पहने हो, मोजे पहने हो, मंदिर परिसर से बाहर उतारे, मोबाइल कैमरे बंद कर ले, वो तो कितना मना है, मोबाइल कैमरे बंद करके जेब या झोले में रख ले, नियमों का पालन करें, स्वच्छता का ध्यान रखें, अगरबत्ती हम नारियल की खाली पन्नियाँ डस्टबिन डिब्बे रखे हैं उनमें ही डालें, खाली पन्नी जहाँ तहाँ न फेंकें, रवि मंगल के आसमान से चल रहा है काम दस बजे जब बहुत छुड़ा है, रवि मंगल के आसमान से चल रहा है काम दस बजे बहुत छुड़ा है। बाबा भगत जी के दरबार में आए हुए समस्त संचारी भक्तों का श्री बाप लक्ष्मी स्वस्थान आप सभी का हर्षि हर्षि अभिनंदन स्वागत। बाबा जी की महाप्रसादी भोग लगी हुई लड्डू प्रसादी 20 रुपए पैकेट में लस्सी 4 रुपए उपलब्ध है, अपने घर परिवार वालों के लिए अवश्य ले जाएं, एवं बाबा जी का भक्ति शिक्षा 50 रुपए ड्यूप है, लस्सी 4 रुपए उपलब्ध है, अपने घर एवं दुकान के गंदे में रखकर लाभ प्राप्त है। बाबा जी से जुड़ने के लिए उनसे रोज दान योजना में शामिल होकर बच्चे के लिए 50 रुपए आपके जैसा बच्चे हमका इससे अधिक राशि दान कर सहयोग करें, दान करने वाले श्रद्धालुओं से निवेदन है कार्यालय में संपर्क कर दान की रसीद प्राप्त कर पूर्ण लाभ लें। बारिश में बहुत अच्छा रहता है, किसी भी प्रकार का कमर बैठ देने हो, मोजे देने हो, मंदिर परिसर से बाहर उतारे, मोबाइल के लिए बंदी। तो यहाँ पे काफी गर्मी होने के कारण हम थक गए हैं, हीट भी बढ़ गई अभी क्योंकि अभी आफ्टरनून का टाइम है और आप देख सकते हो मेरे पीछे जो टेंपल है बिलाड बाबा, तो मैंने उसका साइड वाइज व्यू रिकॉर्ड कर लिया है जो आप व्लॉग में देख रहे होंगे अभी। और ये हीट के कारण मतलब हमें ऐसा लग रहा है कि अभी हमको तुरंत निकलना चाहिए बिकॉज थोड़ी देर में लंच टाइम भी हो जाएगा, फिर हमको जाते वक्त रुकने का भी है खाना खाने के लिए, और काफ़ी एनर्जी भी जा चुकी है इधर तक चल के आने के लिए बिकॉज पार्किंग भी काफ़ी दूर थी। क्या श्रीकांत? हाँ जी, पार्किंग भी काफ़ी बहुत दूर थी, पहले तो इतने दूर नहीं हुआ करती थी, पहले तो मैं इधर तक बाइक लेके आया था मतलब टेंपल के जस्ट कुछ 500 मीटर्स के पास, बट उन्होंने 1 किलोमीटर की दूरी पे पूरी पार्किंग करने के कारण यहाँ आने पर भी तकलीफ हुई, और हमने जो राइडिंग जैकेट वगैरह ये सब पहन कर रखे इसके कारण हीट भी बहुत थे और गर्माहट हो रही। सो हम अभी दर्शन लेके निकलते हैं वापस बैक टू आर प्लेस। देयर सम प्रोग्राम इन दिस टेम्पल बिकॉज ऑफ दैट देयर इज टू मच ऑफ क्राउड हियर ऑन संडे, and I think we should go because the sun is on our head and heat is also too much.